بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم بزرگان محترم معزز بھائیو دوستو عزیزو ہماری خواتین پردانشین مائیں بہنیں اور بیٹیاں ایک عجیب و غریب ایک مثال ہے کہ انسان جب قیامت میں جائے گا تو اس کی حسرت افسوس جس کو ہم بولتے ہیں وہ کیسی ہوگی چاہے جنت میں چلے جائے لیکن حسرت و افسوس تو ہوگی جہنمیوں کو تو اپنی جگہ ہے وہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے اہل جہنم تو نکلنے کی بلکہ موت کی تمنا کریں گے یا مالک الیوم لیقضی علینا ربو اے مالک مالک جہنم کا دربان ہے داروغہ ہے سیکیورٹی گارڈ ہے لیکن بہت سخت ہے ویسے جہنم پر جتنے ملائکہ کو اللہ نے کھڑے کیے ہیں جن کی تعداد 19 ہے علیہا 19 قرآن میں ہے 19 ہے اور ان کا مجاز بھی قرآن نے بیان کیا قو انفسکم و اہلیکم نارا وقودہا الناس والحجارہ علیہا ملائکت النار پر جو فرشتے ہیں وقودہا الناس والحجارہ علیہا اے علی الجہنم ملائکت غلاظ شداد وہ فرشتے ہیں جو غلاظ بڑے سخت ہیں اللہ کہہ رہا ہے ایسے تند خو مجاز کے ہیں جن کو کبھی ہنسی نہیں آتی اور بڑے سخت ہیں ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم اللہ کے حکم کی ذرہ برابر وہ نافرمانی نہیں کرتے یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ دنیا کے جیل کھانے کی طرح ٹفن چلا جائے اندر جیسے دنیا میں ہوتا ہے کہ ٹفن اندر بھیج دیا اور جو ہیں چشمہ پوشی کر کے بھیج دیا یا کھانا بھیج دیا سگریٹ بھیج دی بیری بھیج دی فون بھیج دیا اللہ کے وہاں لا یعصون اللہ ما امرهم اللہ کے حکم کی ذرہ برابر وہ نافرمانی نہیں کرتے وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ اور جس بات کا ان کو حکم دیا گیا ہے وہ پورا کرتے ہیں یہ جہنم کے اوپر جو ملائکہ ہے نا جو سیکیورٹی گارڈ رکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے جن کی تعداد 19 ہے پھر 19 کی ماتحت اور بہت ہے یہ 19 بڑے ہیں اور ان بڑوں میں سب سے بڑے مالک ہیں قرآن کریم میں ان کا نام مالک آیا اور یہ جہنمی لوگ جو ہیں جو اہل کفر ہے اور جو اللہ کے نافرمان ہیں جنہوں نے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا یا اللہ کا انکار کیا یہ قیامت کے دن جب جہنم میں جائیں گے تو یہ یوں کہیں گے کہ یا مالک الیوم لیقضی علینا رب اے مالک تیرے رب سے کہہ کہ اس سے تو موت بہتر ہے موت کی تمنا کریں گے تو اہل جہنم کو تو اپنی جگہ ہے ہی اللہ ہماری حفاظت فرمائے بخاری شریف میں ایک روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج منامی ہوئی معراج جسمانی ایک مرتبہ ہوئی معراج جسمانی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جسد اطہر آپ کی باڈی جیسے ہم ہیں تو ہم کو یہاں سے وہاں لے گئے اور ہم چلے یہ ہے معراج جسمانی حضرت یہاں سے وہاں گئے بالجسد بالروح یہ ایک ہی مرتبہ ہے جس میں آپ کو نماز دی گئی لیکن معراج منامی بہت سی مرتبہ ہوئی
महराज मनामी का मतलब आपका जिस्म मुबारक तो यहीं रहा लेकिन आपकी रूह मुबारक चली। याद रखो सोने में हमारी रूहें भी चलती हैं। आप यह ना समझे कि हम जो सोते हमारी रूहें भी चलती हैं। इसीलिए अहले इल्म ने लिखा है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हमारी रूह अगर अर्श के करीब पहुंच जाती है, अर्श के बिल्कुल करीब नींद में, तो इस सूरत में ख्वाब क्लियर होता है, वाज़े होता है, मोहताज ताबीर नहीं होता, बहुत साफ सुथरा होता है। इसलिए कि ख्वाब ये नबुव्वत का जुज है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ने फरमाया कि नबुव्वत के 46 जुज है, उसमें एक ख्वाब है। तो ख्वाब जो है ना वो नबुव्वत का जुज है, लेकिन किसी जुज के बाकी रहने से कुल का बाकी रहना लाजिम नहीं आता। इसलिए कोई ये ना समझे कि किसी को सच्चा ख्वाब आ गया तो वो नबी बन गया। नबुव्वत का मसला नहीं है, नबुव्वत ख़त्म हो गई जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, इसका एक जुज रह गया है। किसी के दाढ़ी के दो बार रह जाए उसका मतलब ये नहीं है कि इंसान रह गया। तो ये जुज है नबुव्वत का। तो अगर इंसान की रूह अल्लाह से बिल्कुल करीब होती है तो ख्वाब क्लियर होता है, और अगर वहाँ से दूर रह जाती है और आँख खुल गई तो ख्वाब जो है मोहताज ताबीर हो जाता है। उसमें फिर ताबीर की ज़रूरत पड़ती है कि अब क्या मसला होगा। वो चूँकि ख्वाब पूरा नहीं हुआ, अल्लाह से क़ुर्ब नहीं हुआ, इसलिए वो ख्वाब मोहताज ताबीर हो गया। ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है। ये एक मसला ये भी याद रखें कि ये नहीं है कि किसी मुअब्बिर ने ताबीर दे दी तो इसी तरह होगा, ये भी गलत है। अगर तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत से कुछ इसी तरह मालूम होता है, वो ये है कि ख्वाब की ताबीर ये परिंदे के पाँव पर रखी हुई चीज़ की तरह है। परिंदे के पाँव हैं, उस पर कोई चीज़ रखी है, वो कहीं भी गिर जाएगी, ये मतलब है, वो कहीं भी गिर जाएगी। तो इसका मतलब ये निकला कि मुअब्बिर ने ताबीर दी तो बस वो पड़ गए। लेकिन इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस मतलब को गलत करार दिया। इमाम बुखारी कहते हैं कि नहीं, सही ताबीर होगी तो ही वाक़ होगी, अगर किसी ने गलत ताबीर दे दी तो वाक़ नहीं होगी। और उसके लिए दलील ले आए कि एक मरतबा एक साहिब ने आकर ख्वाब बयान किया कि या रसूल अल्लाह मैंने ख्वाब देखा कि एक सुतून है और एक रस्सी लटक रही है और एक कड़ा है। तो एक इंसान ने पकड़ा चढ़ गया, दूसरे ने पकड़ा चढ़ गया, लेकिन पहले के पकड़ने में कुछ ज़ौक था, दूसरे के पकड़ने में बड़ा सख्ती थी, तीसरे ने पकड़ा तो टूट गया, फिर जोड़ दिया, फिर चढ़ गया और कहा कि ऊपर से कुछ शीरीनी टपक रही है जिसमें शहद है, घी है, ये मैंने ख्वाब देखा। तो सिद्दीक अकबर वहाँ बैठे हुए थे, हज़रत ने फरमाया हज़रत मैं ताबीर दूँ इसकी? अब अगर सिद्दीक ने फरमाया कि मैं ताबीर दूँ तो हज़रत ने फरमाया ठीक है आप ताबीर दीजिए। अब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला जो ताबीर दी तो वो जो दो चीज़ें टपक रही थी ना, उससे मुराद उन्होंने कुरान और हलावत कुरान लिया, यानी कुरान और कुरान की चाशनी, घी से मतलब कुरान और शहद से मतलब हलावत कुरान। और ये जो रस्सी पकड़ी, एक चरा दूसरा चरा तीसरे ने टूट गई फिर चरा बांध कर, तो उनका नाम नहीं लिया, कहा ये एक आदमी, दो आदमी, तीन आदमी, खैर ख्वाब पूरा हो, ताबीर पूरी हो गई। अब अबू बकर कह रहे हैं कि या रसूलल्लाह मैंने सही ताबीर दी या गलत दी? तो हज़रत ने फरमाया कि असब तबाज़न व अख्ता तबाज़न, कुछ सही कुछ गलत, कुछ सही है कुछ गलत है। तो हज़रत सिद्दीक ने फरमाया कि हज़रत आपको अल्लाह की कसम है मेरी गलती बयान कर दीजिए। तो हज़रत ने फरमाया कसम मत दो, कसम ना दो, लेकिन हज़रत ने गलती बयान नहीं फरमाई। अब मुहद्दिसीन इस पर बहस करने लगे कि क्या गलती हो गई इनसे। तो बाज़ों ने कहा कि वो जो घी और शहद, इसकी जो ताबीर दी कुरान और हलावत कुरान, ये नहीं था, बल्कि इसकी ताबीर जो है वो कुरान और हदीस था। बाज़ों ने कहा कि गलती ये हुई कि वो जो रस्सी पकड़ के ऊपर चढ़े उनका नाम नहीं लिया, हालांकि उससे मतलब
पहली रस्सी पकड़ी और उनके पकड़ चढ़ने में कमजोरी थी वो अबू बकर, और दूसरे ने बड़ी मजबूती से पकड़ी और चढ़ गया वो उमर, और तीसरे ने पकड़ी तो वो टूट गए वो उस्मान है, इसलिए कि उस्मान का दौर जो है हालात है, और फिर बांधी और चढ़ गए, यानी वो भी पहुंच गए अल्लाह के वहां। तो नाम नहीं लिया साहब, बहरहाल जो भी गलती हुई, हमारे पास बुजुर्गान दीन इस पर बाज़ मुहद्दिसीन ये फरमाते हैं भाई जब नबी ने गलती बयान नहीं की तो तुम क्यों बहस कर रहे हो, जब नबी अलैहिस्सलाम ही ने गलती नहीं बताई तो तुम क्यों पीछे आकर के बहसें कर रहे हो कि क्या गलती हुई। इमाम बुखारी कहते हैं कि अगर गलत ताबीर वाक़ हो जाती तो हज़रत नबी अलैहिस्सलाम अबू बकर को कहते कि ठहर जाओ, तुम गलत ताबीर दे रहे हो, इसके लिए मसला हो जाएगा, मैं सही ताबीर देता हूँ। मालूम यह होता है कि मुअब्बिर अगर गलत ताबीर देता है तो वो वाक़ नहीं होती, अगर सही ताबीर देगा वो तो ही वाक़ होगी। खैर ख्वाबों की एक दुनिया है, वैसे भी लोग ख्वाब ही में रहते हैं, लोग जो है ख्वाबों ही में रहते हैं, अब तो सेठ चल्ली की मिसाल नहीं देना चाहिए, अब ख्वाबों ही की मिसाल देना चाहिए, इसलिए कि लोग ख्वाबों में कहाँ से कहाँ पहुँच रहे हैं। वो किसी ने किसी साथी से कहा कि भाई वो जो है सस्ती टिकट हो फ्लाइट का तो हमें तलाश कर दो, 2-5-10 हज़ार रुपये वाला, ये तो 40,000-50,000 का टिकट है, तो कहा एयर सपना में सवार हो जाओ तुम पहुंच जाओगे, वो मुफ्त में मिल जाएगी। तो खैर मैं तो ये कह रहा था कि वैसे भी लोग ख्वाबों में ही रहते हैं, तो मैं तो ये बात कह रहा था कि अहले जहन्नम को बड़ा अफसोस इस दुनिया की ज़िंदगी पर, अपने मासी पर, अपने गुनाहों पर, उसमें कुछ मोमिनीन के भी मसाइल हैं। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मेराज मनामी हुई, यानी मेरा जसद अतहर तो यही रहा, मेरी रूह को ले चले दो आदमी आए, मेरे रूह को ले चले और मुझे बताया कि एक आदमी खून के नहर में है, खून उसकी नहर में है, और वो किनारे पर आना चाहता है तो किनारे से एक आदमी पत्थर मारकर उसको दोबारा गिरा देता है अंदर, जाओ वापस किनारा नहीं तुम्हारे लिए। अब अंदाज लगाए कि किनारे पर आना, वो खून के अंदर रहना, अब वो इंसान कैसे रह पाता है उसके अंदर। फिर मुझे आगे ले चले तो मैंने देखा कि एक आदमी सोया है, उसके सर पर पत्थर मारा जा रहा है, उसके सर के दो टुकड़े हो जाते हैं, फिर वो पत्थर लेने जाता है, फिर उसके सर पर मारा जाता है, बार बार मार रहे हैं। फिर मुझे आगे ले गए तो मैंने देखा कि एक आदमी को कैंची से, सीजर से, यहाँ से काटते हैं यहाँ तक, फिर इधर से इधर तक। ये बुखारी शरीफ की सही तरीन रिवायत है जिसकी सनद पर कोई कलाम नहीं। फिर मुझे आगे ले गए तो एक तन्नूर है और उसके नीचे आग भड़कती है, जब आग जोश मारती है तो नंगे मर्द नंगी औरतें बाहर आती है, और जब आग धीमी होती है तो फिर अंदर चले जाते हैं। फिर मुझे आगे ले गए तो एक खूबसूरत गार्डन, बेहतरीन बाग, फिर मुझे उससे आगे ले गए तो उससे भी बेहतरीन बाग, बड़ा खूबसूरत, वहाँ एक बड़े मियाँ भी बैठे थे, एक शेख बैठे थे, उसके पास छोटे छोटे बच्चे थे सब। हज़रत नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने उन दोनों से कहा कि अच्छा तुमने ये पूरा सफ़र तो मुझे करा दिया, बहुत कुछ बताया, लेकिन ज़रा इसकी हकीकत भी तो बताओ, ये सब क्या था। फरमाया पहला जो इंसान जो खून के नहर में था और वो किनारे पर आना चाहता था, वो उम्मत का सूत खाने वाला इंसान, अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, अल्लाह हिफाजत फरमाए। लोगों ने आजकल इसको जो है अपनी औलाद समझ रखा। आप अंदाज लगाएं कि कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूत के खाने वाले से मुतालिक, जो सूत खाता है वो अपने रब से लड़ाई करता है और रब उससे लड़ाई करते हैं, भला रब से कौन मुकाबला कर सकता, कोई कर सकता है अल्लाह ताला से मुकाबला। यानी अल्लाह इस आयत में ये बताना चाहते हैं कि जो सूद खाता है वो ये न समझे कि मैं कामयाब हो जाऊंगा, वो शिकस्त खा जाएगा, दुनिया में हालात आएंगे उस पर, ये नहीं कि औलाद लाजमी नतीजा है, हालात आकर रहेंगे, कुरान झूठ नहीं बोलता। और फिर कुरान ने सूद खाने वालों से मुतालिक अजीब ताबीर दी, यतखब्बतुह शैतान मिनल मस, बहुत अजीब बात अल्लाह कुरान में समझा रहा है, कहा जो सूद खाता है ना उसकी मिसाल ऐसी है जैसे किसी को जिन लग गया हो, शैतान किसी को लग गया, ये शैतान का लफ्ज़ लाकर बता दिया कि पाक जिन कभी किसी को परेशान नहीं करते,
ये जो परेशान करते हैं ना, ये खबीस नापाक जो होते हैं शयातीन, वो परेशान करते हैं। और बाज़ मरतबा जो है डिप्रेशन की भी बीमारी होती है, लेकिन हरकतें ऐसी ही होती है। अब बाज़ मरतबा हकीकत होती है, लेकिन वो जो है बोलता है तो ये बताता है कि मैं पाक हूँ, मैं फला हूँ, मैं फला हूँ। अरे भाई, तू पाक था तो औरत के साथ आया क्यों? ये खुद तेरी नापाकी की दलील है, ये तो खुद तेरी नापाकी की दलील है। तो पाक जिन उनमें भी हैं, अहलुल्लाह हैं, औलिया किराम हैं, बुजुर्गान दीन हैं, जिन्नातों के अंदर भी है, नेक लोग हैं, सहाबा हैं उनमें। हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे हमारा इज्तिमात होते हैं ना, जैसे ये इज्तिमा हो रहा है, इसी तरह हमारी दावत का इज्तिमा होता है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे इंसानों में इज्तिमात किए, इसी तरह जिनों में भी इज्तिमात किए थे। और छः मरतबा जिन्नातों को जमा किया था, उनमें भी इज्तिमा किया। हज़रत ने उनको भी बताया कि तुम मुकल्लफ हो, तुम्हें ईमान लाना है अल्लाह पर, रसूलों पर, किताबों पर, तुम्हें ईमान लाना है। तो 6 मरतबा जिन्हों को भी हज़रत ने जमा फरमाया था। हज़रत को वो कुव्वत थी। एक मरतबा हज़रत रात में नमाज पढ़ रहे थे और एक जिन, एक शैतान आपकी नमाज ख़राब करने आया। और ख़राब कैसे करने लगा? वह आग जलाई। हज़रत ने फरमाया कि मेरे जी में आया कि मैं इसको पकड़ लूँ, और फरमाया कि मस्जिद के सुतून से बांध दो इसको। फरमाया अगर मैं बांध देता इसको तो सुबह को तुम लोग सारे देखते और मदीने के बच्चे उससे खेलते। लेकिन फरमाया मेरे भाई सुलेमान की दुआ मुझे याद आ गई, रब हबली मुल्क यम बगी आहद मिन बादी, ए अल्लाह तूने जो मुझको जिनों पर हुकूमत दी है ना, मेरे बाद किसी को ना देना। तो हज़रत नबी अलैहिस्सलाम को दी थी जिनों पर हुकूमत, लेकिन अल्फाज की रियायत करते हुए छोड़ दिया, वरना आपको थी। चूँकि आप खातमुन नबुव्वत भी हैं और आप जो हैं तमाम के नबी हैं, आप जिनों के भी नबी हैं, तो आपको वो कुव्वत थी, वो ताकत थी। तो इनमें नेक सालहीन बने। अभी एक जगह कहा था जलसे में, मैंने कहा कि ये जिनों के अंदर सहाबा भी होते हैं। एक बुजुर्ग के सिलसिले में लिखा है कि वो रात में हदीस देख रहे थे, लिख रहे थे हदीस, तो एक सांप का बच्चा आया, तो बुजुर्ग ने उस बच्चे को सांप समझकर मार दिया। थोड़ी देर के बाद पुलिस आ गई बुलाने के लिए और कहा कि हज़रत आपको बादशाह बुला रहे हैं। अब वो मुगलिया सल्तनत का ज़माना था, तो बुजुर्ग ये समझे कि बादशाह को कोई मसले की ज़रूरत पड़ी होगी तो मुझे बुलाया, ले चले इनको। इंसानों की शक्ल में आए थे बुलाने वाले, ले गए। फिर ज़मीन के अंदर तहखाना था और बड़े बड़े लंबे कद के लोग थे। हज़रत समझ गए कि तो सब जिन हैं, वहाँ ले गए। अब वहाँ ले जाने के बाद स्टेज पर एक जनाजा रखा था और सारे वज़रा और जज और बादशाह और सब बैठे हुए हैं। शाह वलीउल्लाह साहब ने इसको नकल किया है, सारे लोग बैठे हुए हैं। और बुज़ुर्ग से सवाल किया गया कि अगर कोई किसी को कत्ल कर दे तो इस्लाम में क्या सज़ा है? फरमाया जानबूझ कर मारे तो किसास है, उसको कत्ल कर दिया जाए, और अगर भूल से मारे तो दियत है, सौंत देना है या सौंत के पैसे देना है। तो कहा तुमने बादशाह के बच्चे को मारा है? कहा मैंने किसी को नहीं मारा। कहा भी जो सांप की शक्ल में जो सांप जो आया था छोटा सा, वो बादशाह का बच्चा था और तुम्हारी ज़ियारत के लिए आया था, और तुमने उसको मार दिया है, ये जनाजा है उसका। अब इस पर जज है, उलमा है, उनके अंदर वो बहस चल रही है उनकी इस मसले पर, इसलिए कि जैसे हमारी कोर्टों में बहस चलती है तो बहस चल रही है। इस दरमियान एक जिन खड़े हुए जिनकी आंखों की पलकें लंबी थी, वो यूँ खड़े हुए, उन्होंने कहा कि समीतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सहाबी हूँ और मैंने हुजूर से सुना है कि कोई अपनी असली शक्ल को बदल के चला जाए और इस सूरत में वो मार दिया जाए तो किसास भी नहीं, दियत भी नहीं, इसलिए कि ये धोखा दे रहा है, अपनी असली शक्ल में क्यों नहीं गया? और कहा ये सांप का बच्चा बनकर के क्यों गया था? ज़ियारत करना था तो इंसानी शक्ल में चला जाता, इसलिए किसास भी नहीं, दियत भी नहीं। वो बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मुझे मेरी मौत की जितनी जितना गम नहीं हुआ, इतना एक सहाबी की ज़ियारत की मुझे खुशी हो गई कि वो सहाबी है जो कह रहे हैं समीत रसूल अल्लाह, मैंने हुज़ूर से सुना। तो बराह रास्त वो नबी के सहाबी थे।
उनमें सहाबा भी होते होंगे, यहाँ भी होंगे, मस्जिदों में अमूमी तौर पर होते हैं, मजालिस में होते हैं, दुरूस में होते हैं, सबक में होते हैं। तो खैर मैं ये कह रहा था कि कुरान करीम में अल्लाह मिसाल देता है कि जो सूद खाने वाला है ना, यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस, जैसे शैतान ने किसी को लग करके पागल बना दिया हो। शैतान जब लगता है तो इंसान पागल हो जाता है ना, कुछ समझ में नहीं आता, इसको मारता है उसको मारता है, बेचैन बेचैन रहता है। कुरान ये कहना चाहता है कि सूद खाने वाले को जैसे शैतान वाले को, यानी शैतान जिसको लगता है वो हर वक्त बेचैन रहता है, सूद खाने वाला भी हर वक्त बेचैन रहेगा, उसको सुकून नहीं होगा, रात हो दिन हो बस हर वक्त बेचैन, वो चाहे लेने वाला हो देने वाला हो, सभी के मसले हैं। लेने वाले को तो और भी ज़्यादा, जो सूदी कारोबार करते हैं उसको तो और भी ज़्यादा, चाहे कितना ही करोड़ों उसको मिल रहा हो लेकिन दिल का इत्मीनान नहीं होगा, दिल का सुकून नहीं होगा। ये इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान कह रहा है, यतखब्बतुहु शैतानु मिनल मस। और हमारे कितने मुसलमान हैं जो इस कारोबार में पड़े हुए हैं, इस मसले में पड़े हुए। सूद सबसे अखीर में हराम हुआ, सन हिजरी 10 में हराम हुआ, नबी अलैहिस्सलाम के वफात से एक साल पहले। उसके बाद सन हिजरी 11 में हुजूर पाक सासम का इंतकाल हो गया, सन हिजरी 10 में हराम हुआ, ये बहुत अखीर में हराम हुआ। और सूद जैसे ही हराम हुआ और हुरमत की आयत आई, सबसे बड़ा सूदी कारोबार हुजूर के चचा का था, चचा अब्बास का, बहुत बड़ा कारोबार था, बहुत बड़ा कारोबार था सूद का। जैसे ही ये आयत नाजिल हुई, हज़रत नबी अलैहिस्सलाम ने इन आयात को तिलावत की उम्मत के सामने और ऐलान फरमाया हज़रत ने कि सबसे पहले मैं मेरे चचा अब्बास के सूद को, जिन जिन लोगों के पास सूद लेने का बाकी है वो सब ख़त्म करता हूँ, कोई सूद का पैसा मेरे चचा को नहीं देना है, हाँ असल मुंदी दे दो, असल जो पैसा है वो मेरे चचा का दे दो जिन्होंने कर्ज के तौर पर लिया है, बाकी सूद का एक पैसा मेरे चचा को नहीं देना है। और चचा ने कहा आमन्ना व सद्दकना, मेरा भतीजा जो कह रहा है वो सब मुझे मंजूर है। हजरत की तबलीग अपने घर से शुरू हुई, सबसे पहले अपने चचा के सूद को उम्मत पर छोड़ दिया, फरमाया एक पैसा मेरे चचा को नहीं देना। तो बहरहाल वो जो नहर में, खून के नहर में आदमी था, फरमाया वो उम्मत का सूद खाने वाला। उसके बाद दूसरा आदमी जिसके सर पर पत्थर मारा जा रहा था और सबके दो टुकड़े हो जाते थे, ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ने कुरान दिया और वो रातों में सोते रहे और दिन में अमल नहीं किया। अल्लाह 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 हमारी भी अहले इल्म की भी हिफाजत फरमाए। वो रातों में सोते रहे और दिन में कुरान पर अमल नहीं किया, उनकी ये सज़ा है। ये सैंपल है सब, ये हदीस में जो बयान किया, ये सैंपल है, नमूने हैं, अजाब की शक्लें हैं। और फरमाया वो तीसरा आदमी जिसको यहाँ काटा जा रहा था, ये उम्मत का वो आदमी है अल्लाह ने जिसको इज्जत दी थी और वो इज्जत के लिबास में झूठ बोलता था। लोग समझते थे कि ये तो बड़े शरीफ लोग हैं, झूठ नहीं बोलते, लेकिन वो झूठ बोलता था, इज्जत के लिबास में झूठ बोलता था। हुज़ूर पाक सासन ने फरमाया मेरी उम्मत में तमाम चीज़ें हो सकती है, दो सिफत नहीं हो सकती, खयानत और झूठ। ये खयानत, मेरी उम्मत खाइन नहीं, खयानत नहीं करेगी। हजरत को कितना कॉन्फिडेंस था, कितना एतमाद था हजरत को कि मेरी उम्मत खयानत नहीं करेगी। हजरत का एतमाद हमने तोड़ दिया, हम इस वक्त खयानत कर रहे हैं, हमने हजरत का एतमाद तोड़ दिया। और मेरी उम्मत झूठ नहीं बोलेगी, फरमाते हैं मेरी उम्मत झूठ नहीं। मुसनद अहमद की रिवायत ही है, फिल्मों मिन खिलाल कुल्लिहा इल्ला अल-किज़्ब वल-खयाना, हमने इसको भी तोड़ दिया, हजरत की इस एतमाद को भी तोड़ दिया, हम बार बार झूठ बोल रहे हैं। तो ये उम्मत का वो इंसान है, लोग उन पर एतमाद करते थे, वो झूठ बोलता था। और वो जो चौथा आदमी आपने देखा कि तन्नूर में नंगे मर्द नंगे औरतें हैं, फरमाए जिनाकार मर्द और जिनाकार औरतें, ये अजाब होगा उनको।
इसीलिए शबे बरात हो या शबे कदर हो या रमज़ान की रातें हो, जिन लोगों की मगफिरत नहीं होगी उनमें बदकार काम करने वाले भी हैं, उनकी मगफिरत नहीं होती, कता ताल्लुक करने वाला भी है। हदीस शरीफ में शबे बरात का सिर्फ मसला नहीं, चाहे शबे कदर हो, शबे कदर में भी यही मसला, जो कता ताल्लुक करते हैं रिश्तेदारों के साथ हो या दूसरों के साथ हो, मामूली मामूली मसलों के अंदर बरसों रंजिश लेकर चल रहे हैं, बरसों मिलने ही के लिए तैयार नहीं, मामूली बात है। इसलिए मैं इससे पहले भी किसी मजलिस में कह चुका हूं, अगर कोई बात हमको किसी की तरफ से पहुंचे तो हम खुलासा कर लें, दिलों में लेकर ना चलें, भाई आपकी तरफ से ये बात पहुंची है मुझे, आपने कहा है, नहीं कहा, मसला ख़त्म हो गया, अगर कहा है तो माफ़ी तलाफी। लेकिन जब दिलों में लेकर चलते हैं ना तो रंजिशें बढ़ती हैं, नफ़रतें हो जाती हैं, फिर दुश्मनियाँ होती है, उम्मत इसीलिए आज टूट गई और उम्मत की ताकत इसीलिए ख़त्म हो गई। ला तनाज़ाउ फ़तफ़शलू वतज़हब रीहुकुम, अल्लाह कहते हैं इख्तलाफ ना किया करो वरना मैं तुम्हारी ताकत ख़त्म कर दूंगा। आज यही मसाइल है हमारे, अगर कोई मसला है, मैंने उस वक्त दलील में हदीस भी पेश की थी कि हुनैन के मौके पर अंसार की तरफ से एक बात आई तो अफसासम ने, वो अफसासम से मुतालिक कही थी अंसार ने, तो हजरत ने दिल में लेकर नहीं चलते रहे, उनसे खुलासा कर लिया, भाई तुमने मेरे मुतालिक ऐसी बात कही, खुलासा हो गया, वजाहत हो गई। अगर नबी दिल में रहकर लेकर चलते रहते तो उम्मत नबी से दूर हो जाती, रंजिश का मसला हो जाता, नफरत और दुश्मनी का मसला। तो कतई ताल्लुक ना करो, अगर कोई मसला है वजाहत कर लो, हाँ आपका जी नहीं चाहता है उनके साथ तो मामला ना करो, ठीक है आपकी तिजारत का मसला था मत करो उसके साथ, लेकिन दुश्मनी ना करो, दुश्मनी ना करो, मिल जाए रास्ते में सलाम कर लो। तो कतई ताल्लुक करने वालों की दुआएं भी इस रात में कबूल नहीं होती, वालिदैन का नाफरमान उसकी दुआएं भी कबूल नहीं होती। कितने लोग हैं जिनके माँ बाप नाराज हैं, कितने लोग हैं जिनके माँ बाप के दिलों की आहें निकल रही है, वो माँ बाप रो रहे हैं, उनकी दुआएं भी कबूल नहीं होती। कीना रखने वाले उनकी दुआएं भी कबूल नहीं होती, हुजूर पाक सासम फरमाते कीना रखने वाले अपने दिलों में इनका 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 कीना लेकर चल रहे, दुआएं कबूल नहीं होती। शिर्क करने वाला चाहे वो जात में चाहे सिफात में, जात में अल्लाह के साथ किसी और को और सिफात में कि अल्लाह औलाद देता है तो ये बुजुर्ग भी औलाद देंगे, इसकी तावीज़ से मुझे औलाद हो गई, शिर्क है, सिफात में शिर्क है। अल्लाह ताला के जो जो काम अल्लाह ही कर सकता है वो आपने बंदों को दे दिया, बुजुर्गों की कब्र पर बैठकर कोई आंकड़े देख रहा है और आप उसके पास गए और कहता कि मेरा आंकड़ा, क्या बुजुर्ग ने जिंदगी में इस तरह के काम किए थे, क्या वो लोगों का मुकद्दर देखता था, ये सब शिर्क फिर सिफात है, सिफात में शिर्क कर रहे हैं अल्लाह के साथ, रिस्क कोई और दे रहा था, हमने नाजायज तरीक पर ये तरीक इख्तियार किया और एक बुजुर्ग को बदनाम किया, कोई अल्लाह वाले की कब्र पर जाकर के उस अल्लाह वाले को बदनाम किया हमने, हालांकि वो बुजुर्ग तो इन बिदात खुराफात और शिर्क को मिटाने के लिए आए थे, वह काबिर तो इसको खत्म करने आए थे। तो शिर्क करने वालों को अल्लाह माफ नहीं कर, तो दुआ कबूल नहीं करता, कीना रखने वालों को, वालिदैन के नाफरमान को, कतई ताल्लुक करने वालों को, फाहिशा फाश काम करने वालों को, शराब पीने वालों को जिनको लत पड़ी है शराब की। अब ऐसी मुकद्दस रात में जरा उजले उजले कपड़े पहन करके आ गए और जरा से तोबा कर ली, कुछ नहीं होता है। मैं नहीं कह रहा हूं, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, ये अल्लाह के नबी की हदीस है जो मैं सुना रहा हूं आपको। ये मुबारक महीना आ रहा है रमजान का और उसमें बड़ी बड़ी रातें आ रही है,
शबे कदर जैसी अजमत वाली रात आ रही है, फूटी किस्मत हमारी कि वो माफ न करे, क्या फायदा होगा उस रमजान से, उस शबे कदर से हमें क्या मिलेगा? ये दुनिया तो आनी जानी है, कुछ दिनों में खत्म हो जाएगी, कब्र की मिट्टी हो जाएंगे अब, और दो चार दिन ये वाह वाह होगी, आहा होगी, फिर उसके बाद कुछ नहीं, कोई नहीं। इतने सारे बुजुर्गाने दीन दुनिया से इल्म फैला कर चले गए, देखिए, और बड़े बड़े मालदार भी दुनिया से चले गए, दो चार दिन के लिए वाह वाह है, मसला खत्म हो जाता है। ये दो चार दिन की हमारी वाह वाह होगी, उसके बाद कुछ नहीं है। मैं हूं, मेरे आमाल है बस, और अल्लाह की रहमत है। तो रहमत के रास्ते तलाश किए हैं तो कब्र रहमत वाली होगी, रहमत के रास्ते ही तलाश नहीं किए तो क्या कब्र में रहमतें होगी। हमने रहमत के तरीक ही तलाश नहीं किए, इसलिए इन दुश्मनियों से, इन कीनों से छोड़ो इसको। हफ्ताला ऐसे ऐसी बीमारियों से जो रूहानी बीमारियां कही जाती, अल्लाह ऐसी बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमाए, और अल्लाह हमें अपना मुकर्रब बंदा बना ले। अगर मुकर्रब बंदे बन जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला नुसरत खुदावंदी को आंखों से देखेंगे, हम उसकी मदद को उतरते हुए हम देखेंगे। तो फरमाया कि वो बदकार मर्द औरतें हैं जो हैं वो तन्नूर में हैं, जब आग जोश मारती है तो वो ऊपर आते हैं, और आग धीमी होती है तो फिर अंदर चले जाते। एक तो जहन्नम की आग है, फिर तन्नूर की आग है। अल्लाह अलमान अल हफीज, ये थोड़ी देर की लज्जत है, 5-10 मिनट की लज्जत है, लेकिन अल्लाह को नाराज कर रहा है। ये तो अल्लाह का फजल है कि अल्लाह हमको तौबा की तौफीक दे रहा है। डॉक्टर आरिफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तौबा की तौफीक भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अगर वो तौबा की तौफीक न दे तो खुदाए पाक की कसम, हजरत का जुमला है, खुदाए पाक की कसम हम बेईमान दुनिया से चले जाएंगे। ये भी एक नेमत है अल्लाह ताला की कि वो हमें तौबा की तौफीक दे रहा है। और फरमाया जब ये नेमत है तो जब आपने सच्चे दिल से तौबा कर ली तो फिर उसके बाद बार बार उस गुनाह को याद न किया करो, वरना अल्लाह यूं कहता है कि मैंने नेमत दी फिर भी तुझको यकीन नहीं आ रहा है, ये गुनाह हुआ, मैंने सच्चे दिल से 2-4 मरतबा रो धोकर तौबा कर ली, अब जिंदगी में फिर उसी को रिपीट करता रहता हूं तो अल्लाह कहता है मुझ पर यकीन नहीं है क्या तुझे, मैंने तुझे नहीं कहा है कि मैं माफ करने वाला हूं, तुझे यकीन नहीं आ रहा है मुझ पर। तो मेरे भाइयों, ये तौबा की तौफीक भी अल्लाह की नेमत है, और बहुत बड़ी नेमत है कि जिसकी वजह से हम अपने दफातीर को, अपने आमाल के चौपड़े को साफ करके जाए। और जब हफ्तान व मनवा लहू साफ करने पर आता है तो कैसे, अतशर्रफ फी अहादीस तसव्वुफ, हजरत अब्दस्तान भी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, उसमें लिखा हुआ है कि अल्लाह जब मैंने तौबा की और अल्लाह से माफ़ी मांगी और अल्लाह जब उसको साफ करता है तो फरिश्तों के जहनों से भी मिटा देता है और जिस ज़मीन पर बैठकर गुनाह किया उस पर भी ख़त्म कर देता है, यानी ज़मीन को भी पता नहीं कि यहाँ गुनाह किया है न ज़मीन, इसलिए कि कयामत में वईदल अर्द जो है ये ज़मीन भी तो हद्दसो अखबार रहा, ये ज़मीन भी तो गवाह बनने वाली है ना, यौमैदिन तो हद्दसो ये ज़मीन भी गवाह बनेगी कि यहाँ बैठकर इसने जिना किया था, यहाँ बैठकर गीबत की थी, यहाँ बैठकर ये किया था, फलां जगह ये किया था, ये ज़मीन भी गवाह बनने वाली है। जब हम तौबा करते हैं तो ज़मीन से भी निशान मिटा देता है अल्लाह, फरिश्तों के जहनों से मिटा देता है। जो दफ्तर है हमारा जिसको नामे आमाल कहा जाता है, मैं और आप जब मिटाते हैं तो सफ़ेदा लगा देते हैं, हत्ताला मिटाने पर आता है तो इस तरह पर कि किसी को यह भी पता नहीं चलता कि यहां कोई लिखा हुआ था। फरमाया मेरे बंदे को जब माफ करता हूं तो मैं ऐसा माफ करता हूं कि कयामत में इसकी जिल्लती ना हो, अल्लाह अकबर, इसकी जिल्लती ना हो, ये जलील ना हो जाए। तो जब वो रब इस अंदाज से माफ कर रहा है तो फिर हमें भी तो उसका ऐसा बंदा बनना चाहिए। तो अहले जहन्नम को तो और उस खाब को फिर आगे हुजूर पाक सासम चले तो एक बेहतरीन बाग था, फरमाया ये आम जन्नत है, और उसके बाद जो और खूबसूरत बाग वो जन्नतुल फिरदौस है,
और वो बड़े मियाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, और उनके अतराफ में जो बच्चे हैं ना वो मुसलमानों के नाबालिग बच्चे जो इंतकाल कर जाते हैं वो है, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले अल्लाह करता है जन्नत में। जो मुसलमानों के नाबालिग बच्चे जो है मर जाते हैं वो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले अल्लाह करते हैं और उनके पास खेलते रहते हैं। तो मैं ये कह रहा था कि अहले जहन्नम को तो अपनी जगह हसरत अफसोस सब कुछ होगा, लेकिन अहले जन्नत को भी होगा। इसकी मिसाल बड़ी प्यारी दी, इसकी मिसाल यूँ दी कि मसलन एक आदमी बिल्कुल अंधेरा कर दे, बहुत मालदार हो, बहुत मालदार हो और दौलत के ख़जाने चारों तरफ हो, और बिल्कुल लाइट बंद कर दें, अपना हाथ भी नज़र ना आए, और फिर ऐलान कर दें जिसको जो लेना हो ले लो, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने क्या लिया, आपने क्या लिया, आपने क्या लिया, जिसको जो लेना हो ले लो। बस इसी तरह हुआ कि उसका ऐलान हुआ कि भाई बादशाह वक्त था, उसने एक मिसाल जिसको जो लेना हो ले लो। उसके बाद जब उजाला हुआ तो एक आदमी रो रहा है, उसे पूछा तू क्यों रो रहा है, उसने कहा मेरे दोनों हाथ खाली, आपने ऐलान किया तो मैंने कुछ नहीं लिया। फिर दूसरा आदमी, उसका एक हाथ भरा हुआ है सामान से, वो भी रो रहा है, भाई तू क्यों रो रहा है, कहा आपका ऐलान था मैं दो हाथ भर लेता तो अच्छा होता। तीसरे को देखा कि दोनों हाथ भरे हैं, वो भी रो रहा है, भाई उसको पूछा तू क्यों रो रहा है, तेरे तो दोनों हाथ भरे, कहा नहीं मुझ में तो बहुत ताकत थी, आपका ऐलान था जरा कंधे पर भी थोड़ा सा डाल लेता तो अच्छा होता। चौथे को देखा कि वो भी रो रहा है, हालांकि कंधे पर भी सामान है, हाथों में भी, वो कहता कुछ कमर पे भी बांध लेता तो अच्छा होता। एक मिसाल देकर रूमी रहमतुल्लाह अलैह इसको यूं समझा रहे हैं कि जैसे एक इंसान सामान लेने के बाब में अपनी ताकत के मुताबिक जब न ले सका तो इस पर अफसोस कर रहा है, कयामत के दिन जन्नत में जाने के बाद जब वो मकाम बुलंद नहीं मिलेगा तो ये बंदा ये कहेगा कि मुझ में बड़ी ताकत थी नमाज की, रोज़ों की, ज़कात की, हज की, फलां की, फलां की, अच्छे अखलाक की, लेकिन अफसोस कि मैंने कुछ न किया। जैसे दुनिया में है ना कि इंसान जो है दोनों हाथ के भरने के बाद कहता है मुझे और ताकत है, मैं और उठा लूँ, मैं और उठा लूँ, मैं और उठा लूँ। बस ये हूबहू मिसाल जन्नत में जाने के बाद होगी। तो मेरे भाइयों, ये दुनिया जो है ना हक तआला जल्ला शानहू अम्मा नवालहू ने दारुल अमल बनाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाते अल यौम अमलुन ला हिसाबुन, बुखारी शरीफ में है, आज अमल है, तुमसे कोई हिसाब नहीं मांगता। फजर की नमाज नहीं पढ़ोगे तो कोई आएगा, कोई आएगा आपके घर पे, आपने फजर नहीं पढ़ी है, चलो आज 200 रुपये फाइन आपको, आपने फजर नहीं पढ़ी है, चलो आपको जेल खाने में। कोई नहीं, दुनिया में कोई आपका हिसाब नहीं, आप पढ़ो न पढ़ो, करो न करो, रमज़ान के रोज़े रखो न रखो, ज़कात दो न दो, कुछ नहीं, आपसे कोई अमल पर हिसाब नहीं मांगता। अल्यौम अमलुन, आज अमल है, ला हिसाब, कोई हिसाब नहीं, और कल, कल हिसाब है अमल नहीं। अब जब हिसाब चलेगा तो आप कहें अल्लाह दो रकात नमाज पढ़ लें, अल्लाह कहेगा एक सजदे की भी इजाज़त दें, हमने तुमको दुनिया में बहुत मौका दिया था, तुम जितने सजदे करना चाहते थे कर सकते थे, जितनी रकातें पढ़ना चाहते थे पढ़ सकते थे, जितनी नमाजें पढ़ना चाहते थे पढ़ सकते, जितने नफली रोज़े रखना चाहते थे रख सकते थे, जितने नफली सदकात लिल्लाह अतिया अल्लाह ने तुम्हें बहुत दे रखा था, लेकिन तुम्हारी हिम्मतें ना हुई। ये तो अच्छा हुआ अल्लाह ने ज़कात भी फ़र्ज़ की है, वरना वो भी ना निकालते। ये तो ज़कात फ़र्ज़ की है ना, इसलिए लोग दे रहे हैं कि अगर तुमने ज़कात नहीं निकाली तो गंजा साफ बनेगा और गले में डाल दिया जाएगा, और वो कहेगा ना कंजू का ना माल, मैं तेरा माल, मैं तेरा खजाना हूँ, और वो काटेगा और उसके दो जबड़े होंगे लहू जबी बतान, और वो काटेगा। दुनिया का सांप यूं मारता है तो बहुत लगता है, तो वो जब चबाएगा तो क्या हाल होगा, और वो इतना जहरीला होगा, हदीस शरीफ में है कि उसके जहर की वजह से खुद उसकी चमड़ी उतर जाएगी। और हकीकत ये है कि वो सांप नहीं होगा, वो मेरा माल है, वो सांप नहीं है, वो खुद कहेगा ना कंजुक, मैं तेरा खजाना हूं। कंज उस माल को कहते हैं जिस माल में ज़कात अदा नहीं की गई। वल्लदीना यकनिज़ूना अज़्ज़हब वल्फिज़्ज़ा वला युन्फिकूनहा फी सबीलिल्लाह, कंज उस माल को कहते हैं जिसकी ज़कात न दी गई हो, उसको कंज कहा जाता है।
अना कंजुक, मैं तेरा खजाना हूं, मैं कोई सांप वाप नहीं हूं। और इसीलिए उलमा ने ताबीर ये दी कि किसी ने अगर ख्वाब में देखा कि माल है उसके साथ सांप है तो ये लाजमी नतीजा है। माल के साथ सांप दुनिया में होता है, जैसे बहुत से लोग जमीन के खजानों पर बोलते हैं कि वहां सांप होता है। तो ये सांप वो सांप नहीं है, वो मेरा माल है और हम दुनिया में इस पर सांप बन करके बैठे। तो अच्छा हुआ कि ज़कात भी फर्ज है, इसलिए लोग निकालते, बाकी ज़कात भी लोग ना निकालते। हालांकि मेरे भाइयों, हकीकत यह है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा क्या है। साहबा ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, ये जो हमारे पास है। फरमाया ना, जो तुमने खाया वो ख़त्म, जो पिया वो ख़त्म, जो पहना वो पुराना, जो पहना वो पुराना हो गया, और जो तुम छोड़ कर जा रहे हो वो तुम्हारा नहीं, वो तुम्हारे वारिसों का है, तुम्हारा नहीं है। तुम्हारा क्या है? फरमाया जो तुमने अपनी हयाती में अल्लाह के पास जमा करा दिया। मैंने अभी किसी जगह बयान में कहा कि भाई देखो, हम बेवकूफ़ हैं कि अपनी औलाद के आराम अय्याशी के लिए सारी दुनिया छोड़ कर गए और मेरे कब्र के आराम के लिए मैंने कुछ नहीं दिया। जरूरत तो मुझे है ना आराम की, कब्र में वहां आराम की मुझे जरूरत है, उसके लिए तो मैंने कुछ नहीं दिया और अपनी औलाद के लिए दे गए। और जो लोग ये समझते हैं कि मेरी औलाद मेरे मरने के बाद देगी, वो खूब सुन ले, मेरे सामने हैं इस वक्त ऐसे वाकयात कि जिन बापों को अपनी औलाद पर एतमाद था कि मेरी औलाद देगी, उनकी औलाद उनके माँ बाप के इंतकाल के बाद इंतहाई अय्याशी में है, अपने बाप के लिए एक देरिया भी नहीं दिया, हालांकि बाप बहुत कुछ छोड़ कर गया, बहुत कुछ छोड़ा उनके लिए। तो हकीकत यह है कि हम अपने हाथों से ही अल्लाह को देकर जाए कि अल्लाह मेरा यह पैसा तो अपने वहां जमा कर ले, मैं खुद मेरे लिए जमा करा रहा हूं। तो खैर, मैं ये कह रहा था कि ये एक मिसाल है जिसको अल्लामा रूमी ने समझाया है कि जैसे दुनिया में इंसान इतना लेता है तो अभी इतने माल की हसरत और इतना, इसी तरह इंसान को कयामत में जो है हसरत होगी कि काश मुझे अल्लाह ने बड़ी ताकत दी थी, मैं कर सकता था लेकिन मैंने नहीं किया, उसका अफसोस होगा उसको। और अब तान अमन वालों ने एक अजीब व गरीब मिसाल भी उलमा ने अजीब अजीब मिसालों से दीन को समझाया, काश हमारी समझ में आ जाए। एक बुजुर्ग ने बड़ी अजीब मिसाल दी, वो ये फरमाते हैं कि देखो, एक सेठ साहब हैं, मालदार हैं, उनको दिल में रहम आया कि भाई ये मेरे काम वाले हैं और इनके लिए जो है मैं कोई मकान बनवा दूँ। तो एक इंजीनियर को बुलाया और कहा कि भाई एक प्लान तैयार करो और मेरी चाहत का मकान, चूँकि मैं सेठ हूँ, मेरी चाहत का एक बेहतरीन मकान बनाओ, ये भी हो ये भी हो। इंजीनियर ने उसके मुताबिक और फिर कॉन्ट्रैक्टर ने उसी के मुताबिक बनाया और फिर अपने कारकुन को, अपने उस आदमी को जो काम करने वाला था, सेठ ने बुला करके उसको चाबी दी और ये कहा कि जाओ ये मकान है, रहो। अब उस वो कारकुन और वो जो है काम करने वाला जो है वो हाथ के नीचे जो है वो अंदर में जाने के बाद कहने लगे कि सेठ साहब, ये तो आपकी चॉइस थी, मेरी चॉइस तो कुछ और थी, ये दरवाज़ा बराबर नहीं है, इसकी जगह ऐसा दरवाज़ा मेरी चॉइस में होना चाहिए और ये दीवार का कलर ऐसा है, मेरी चॉइस ये है कि ये कलर ऐसा होना चाहिए और इसका मैच यूँ होना चाहिए और फला होना चाहिए। तो अब आप बताइए, एक कॉमन सी मिसाल है, बहुत कॉमन समझने के लिए, आप बताइए कि सेठ यूँ कहेगा कि हाँ हाँ तुम्हारी चॉइस बड़ी अच्छी है, माफ़ करना मेरी गलती हो गई, मैंने मेरी चॉइस, या कान पकड़ के निकाल देगा उसको? जाहिर सी बात है, कान पकड़ के निकाल देगा कि बेवकूफ़, मैंने तुझको मकान बना करके दिया और तू अपनी चॉइसें बयान करके जो है मेरा ऐब निकाल रहा है और नुक्स बयान कर रहा है। जब ये बात समझ में आ गई तो अब बुजुर्गों की मिसाल समझे, अल्लाह ने कामिल शरीयत देकर के हमको भेजा और अब हम अल्लाह को ये कह रहे हैं कि अल्लाह, इस वक्त में नमाज मुझको मुनासिब मालूम नहीं होती, इस वक्त में रोज़ा मुझको मुनासिब मालूम नहीं होता, ये अखलाक के मुनासिब मालूम नहीं होता, ये ठंडे पानी से वजू मुझको मुनासिब मालूम नहीं होता,
और ये फला चीज मुझे चॉइस करने लगती, और ये जो तूने औरतों के पर्दे का मसला दिया है ये कुछ समझ में नहीं आता, और फला चीज समझ में नहीं आती, और फला चीज समझ में नहीं आती। अब आप बताइए कि अल्लाह ने अपनी चॉइस पर शरीयत दी और मैं अपनी चॉइस को बयान करके अल्लाह के ऐब को निकालने लगूं, तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह हमें मुबारकबादी नहीं देगा बल्कि अल्लाह धुटकार देगा। आज मेरा और आपका यही हाल हो चुका है कि उसकी शरीयत के अंदर हमने ऐब निकाला। जब इतने ऐब निकाले हैं, इतने ऐब निकाले, अगर जबान से नहीं बोल रहे तो कम से कम अपने अमल से तो हम जरूर बयान कर रहे हैं। तखनों से नीचे पजामा और पैंट पहनते, ये क्या दलील नहीं है कि अल्लाह तूने जो हुक्म दिया है ये मेरी समझ में नहीं आता, मैं तो पहनूंगा। बाल जिस डिजाइन से कटवा रहे तो क्या ये अल्लाह ताला की मुखालफत नहीं है कि तूने जिस अंदाज से अपने नबी को कहा था वो मेरी समझ में नहीं आता, मैं अपने अंदाज से कटवाऊंगा, मैं अपनी औलाद को वो लिबास पहनाऊंगा जो तू चाहे कुछ भी बयान करता रहे, मेरी समझ में नहीं आता, मैं तो मेरी समझ के मुताबिक। अब आप बताइए कि ये सारे हम अल्लाह की शरीयत पे नुक्स निकाल रहे हैं या नहीं? फिर अल्लाह हमें कान पकड़ के नहीं निकाल देगा, दुश्मनों के हवाले नहीं करेगा, मार नहीं पड़ेगी, दुटकारे नहीं जाएंगे, मसाजिद के मसाइल नहीं होंगे, तो और क्या होगा हमारा? आमालुकुम उम्मालुकुम, ये गलत बात नहीं है, तुम्हारे आमाल ही तुम्हारे आमिल बनेंगे, तुम्हारे आमाल ही बनेंगे और उसी के ऊपर सारे दारोमदार और फैसले होंगे। तो मेरे भाइयों, मैंने इसी मुनासिबत से आयत पढ़ी, या अय्यतुहा नफ्स मुतमईन, एक होता है नफ्स अम्मारा, बड़ा शरीर नफ्स, बड़ा शरीर नफ्स, नालायक, अल्लाह से दूर बागी। मैंने एक किताब में, मैंने अभी जगह जगह एक बात बयान की, मैंने कहा कि अल्लाह ताला हमको कहता है कि तुम लोग मुझसे नाइंसाफ़ी कर रहे हो, तुम मुझसे नाइंसाफ़ी कर रहे हो। तो अब अल्लाह को हम पूछे कि अल्लाह हम क्या नाइंसाफ़ी कर रहे हैं तुझसे, तेरी नमाज भी पढ़ते हैं, ये मस्जिद में देखो इतना बड़ा मजमा आया हुआ है कि नहीं, हम दुआ भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, हम जमात में भी जा रहे हैं, हम अल्लाह अल्लाह भी कर रहे हैं, खानका में भी जा रहे हैं, क्या क्या नाइंसाफ़ी हम कर रहे हैं? तो तआला का जवाब, कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया इसको, अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ये कहता है कि जिस जन्नत में तुम्हारा दुश्मन रहता था, इबलिस कहाँ रहता था? जन्नत ही में तो था ना, वो तो आदम की वजह से निकाला उसको। जिस जन्नत में तुम्हारा दुश्मन रहता था, मैंने तुम्हारी वजह से तुम्हारे घर से उसको निकाल दिया। जन्नत तुम्हारा घर है, तुम्हारे वालिदैन आदम और हव्वा पहले भी वहां रहते थे, और तुम्हारी मौत के बाद भी ईमान होगा तो तुम्हें वहां जाना है, वो तुम्हारा मकान है। तो मैंने तुम्हारी वजह से उस दुश्मन को, जो तुम्हारा दुश्मन है, अजली दुश्मन है, जिसने तुम्हारे बाप को सजदा नहीं किया और तुम्हारे बाप के कपड़े उतरवा दिए उसने, भाई उसी ने तो दिमाग में ख्याल डाला ना कि ये दाना खा लो, ये चीज खा लो, कुरान कह रहा है, जिसने तुम्हारे बाप के कपड़े उतरवा दिए, तुम्हारे माँ के कपड़े उतरवा दिए, उनको नंगा कर दिया अल्लाह के सामने, मैंने उस दुश्मन को तुम्हारे मकान से निकाल दिया। अब तुम सब के दिल जो है ना, अल्लाह कहता है मेरा मकान है, उसमें मेरी तजल्ली उतर दी है, तो मैंने तो तुम्हारे मकान से उस दुश्मन को निकाला, लेकिन तुमने मेरे मकान से उस दुश्मन को नहीं निकाला। हमने अपने दिलों से निकाला है, हमारे दिलों में वही हवस ख्वाहिशात भरी हुई है, गंदे ख्यालात हैं, हराम का रिस्क है, नाजायज बातें हैं, तो मैंने तुम्हारे घर को तुम्हारे दुश्मन से पाक किया, लेकिन तुमने मेरे घर को मेरे दुश्मन से पाक नहीं किया। वो हमारा दुश्मन है तो अल्लाह का भी तो है ना, तो तुमने मेरे घर को यानी तुम्हारे दिलों को पाक नहीं किया, मेरे दुश्मन से निकाला नहीं तुमने। वाकईतन अब अगर कोई अक्लमंद, आजकल तो अक्लमंद बहुत है ना, वो सवाल निकल ले कि अल्लाह तू ही साफ कर देता दिलों को, तू ही साफ कर देता, उसका सीधा सा जवाब ये है कि अल्लाह मेज़बान है, अल्लाह मेहमान है, आता कौन है? अल्लाह, और हम मेज़बान है, दिल कहाँ है? हमारे पास है। तो घर मेज़बान साफ करेगा या मेहमान साफ करेगा? मेज़बान को साफ करना है, हमें साफ करना है, अल्लाह क्यों साफ करेगा? हमें अपने दिलों की सफाई चाहिए। तो एक है नफ्स अम्मारा, जो इंतहाई नालायक नफ्स, अल्लाह का बागी, ये अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं। वमा उबर्रियु नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू,
और एक है नफ्स लवामा। नफ्स लवामा का माना कुछ दीन पर कुछ अच्छा भी कुछ बुरा भी। ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक्सिमु बिन्नफ्स लवामा, अल्लाह कसम खा रहा है। लेकिन ये कुछ अच्छा नफ्स है, अच्छे अमाल करने वाला। और सबसे बेहतरीन नफ्स जो है वो हैं जो अल्लाह के फैसलों पर राजी रहे, उसको कहते हैं नफ्स मुतमइन्ना। हालात आए तो भी, दुकान चले तो भी, न चले तो भी, बीमारी आए तो भी, हर हालत में अल्लाह से खुश रहें, अल्लाह के सामने गिरगिराता रहें, उसके फ़राइज़ को अदा करता रहे, उसको कहते हैं नफ्स मुतमइन्ना। उसी को मौत के मौके पर कहा जाता है या अय्यतुहन नफ्स मुतमइन्ना, ए नफ्स मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिक, तेरे मौत का वक्त आया ना, अब तू चल अपने रब की तरफ। राजियतम मर्जिया, अल्लाह तुझसे राजी, तू अल्लाह से राजी। सारी ज़िंदगी तो अल्लाह से राज़ी था कि जो किया उसने किया, जो किया उसने किया, अच्छा भी उसी की तरफ से, बुरा भी उसी की तरफ। सारी ज़िंदगी तू राज़ी, तेरा अल्लाह भी तुझसे राज़ी। फ़दखुली फ़ी इबादी, मेरे बंदों में दाखिल हो जा, नेक बंदों में। मेरे नेक बंदे जो पहले से गए हैं ना, उनकी रूहों के साथ तेरी रूह भी। क्यों? इसलिए कि दुनिया में भी तू नेकों की सोहबत में रहता था, तो जब दुनिया में नेकों की सोहबत में रहा तो मरने के बाद भी नेकों की सोहबत में, उनकी रूहों के साथ। वदखुली जन्नत, और मेरी जन्नत, जन्नत बाद में है, नेक बंदों का बयान पहले है। मालूम होता है नेक बंदों के साथ रहने की वजह से हक तआला मरने के बाद भी हमारे लिए अच्छे फैसले करते, सालिहीन के ज़ुमरे में हमें शुमार कर देते। अल्लाह जल्ला शानु मुझे और आपको इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। और ये जो मुबारक महीना हमारा आ रहा है, बजाय इसके कि हम इसको ज़ाय करें, खेल कूद में गुजारें, तफरीहात में गुजारें, घूमने में गुजारें और रातों को खाने में गुजारें, ये खाने पीने का, ये भागने का, ये दौड़ने का, ये खेल कूद का, ये महीना नहीं है। ये महीना खेल कूद का नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ से सवाब लेने का। वो हदीस तुम बार बार सुनते रहते हो कि अल्लाह के नबी मिंबर शरीफ तशरीफ ले जा रहे थे और जिब्रील ने तीन बद्दुआएं, उसमें एक बद्दुआ ये भी है कि अल्लाह के नबी हलाक हो जाए वो आदमी कि जिसको रमज़ान का महीना मिले और उसकी मगफिरत ना हो। तो नबी ने क्या फरमाया? नबी ने ये नहीं कहा नहीं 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 ऐसी दुआ मत करो, नबी ने भी ऊपर से महल लगा दिया आमीन। हज़रत शेख मुआज़ ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं फ़ज़ाइल आमाल में कि एक तो जिब्रील की दुआ ही कितनी मुस्तजाब थी, ऊपर से नबी की आमीन ने और सख्त बना दिया। आमीन नबी कह रहे हैं, अच्छा है वो तबाह हो जाए। नबी जिसको यूं कहें कि वो तबाह हो जाए, आप बताइए वो उसकी ज़िंदगी में कामयाबी हो सकती है? वो करोड़ों कमा ले, दुनिया मिलना ये कामयाबी नहीं है, आखिरत का बनना ये कामयाबी है, असल वो कामयाबी है। फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार वउदख़िलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़, जहन्नम से बचा लिया गया और जहन्नम में जन्नत में दाखिल, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब है। ये कोई कामयाबी थोड़े ही है। अब तआला जल्ला शानु मुझे और आपको इस मुबारक महीने की कदर की तौफीक अता फरमाए। इसलिए मेरी बात जहाँ जहाँ इन मोबाइलों के ज़रिए से पहुँच रही है, मैं सारे नौजवानों को गुजारिश करता हूं कि मैं तुमसे दो हाथ जोड़ता हूं, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, इस मुबारक महीने को खेल में न पूरा करो। क्रिकेट के खेल और टूर्नामेंट के खेल और वॉलीबॉल के खेल, अल्लाह ने ये रातें, कैसा मसला चल रहा होगा जब रातों में उसकी रहमत उतर रही होगी और ये खेलने में और गाली गलौज में और गीबतों में, तो बजाय रहमत के लानत उतरेगी। नतीजा क्या होगा? रमज़ान में जितनी रहमत ज़्यादा, लानत के मसाइल भी होंगी, सख्त होगी। इसलिए इस महीने को खेल कूद में और तफरीहात में, दूर दूर तक जवान हमारे खाने जाते हैं रात में, अल्लाहु अकबर। जो महीना कलील खाने का था, थोड़े से पर इक्तफा करना था, वो थोड़ा भी इसलिए ताकि हिम्मत रहे, रोज़े पर हिम्मत रहे, नमाज़ों में हिम्मत रहे, इसलिए थोड़ा सा खाना था, उसमें हमने इस महीने को खाने पीने का महीना बना लिया, तलाफी माफात और हिफ्ज़ मातकद्दम हो गया। ये हमारे हालात हैं। इसलिए बजाय इसके कि हम अपने इस महीने को खेल कूद में, तफरीहात में, घूमने में, खाने पीनों के लिए दौड़ने में, बातों की मजलिसें लगाने में,
बातों की मजलिस से लगाते हैं, रात देर तक सहरी तक बातें करते रहते हैं, और फिर सहरी में खाना खाकर सो जाते हैं, कितनों की फजर की नमाज भी गाई। अल्लाह इन बुराइयों से हमारी हिफाजत फरमाए और हमें अपने रमज़ान मुबारक की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। अब तआला जल्ला शानु तमाम गुनाहों से हम सबको माफ़ फरमा कर हमारी आइंदा रमज़ान बेहतर से बेहतर बनाए। ये हमारी इस मस्जिद के आगे की तरफ का जो हिस्सा है ना, जो जगह खरीदी गई है, लेकिन उसकी रकम की अदायगी तकरीबन आधी बाकी है। ये हिस्सा जमात खाने का अगला हिस्सा शुमार होगा, लिहाजा सभी हजरात से तआवुन की दरख्वास्त है। तो ये जो आगे की ज़मीन है उसको मस्जिद के लिए, चूँकि मस्जिद छोटी पड़ती है, इसको ख़रीदा गया है और ये मस्जिद आगे बढ़ा दी जाएगी। तो यूँ समझिए कि चार पांच सफ़े आगे हो जाएगी। तो जो लोग इस ज़मीन के लिए पैसे देंगे वो समझ लो कि यहाँ जितनी नमाजें पढ़ी जाएगी वो सब उसके हिस्से में होगा, सब उसी के हिस्से में होगा। तो अगर अभी दे सकते हैं तो मस्जिद के ज़िम्मेदारान खड़े रहेंगे, और अगर नहीं दे सकते हैं तो कम से कम लिखवा दो कि भाई हम इतने देंगे, ताकि ये मस्जिद की ज़मीन जो है वो हकीकत ये है कि भाई जिसने मस्जिद की ज़मीन में पैसा दिया उसने समझ लो कि जन्नत में अपना मकान बना लिया। तो हम सब चाहते हैं कि अपना मकान बने। मैं नहीं कहता हूँ कि एक आदमी पूरे पैसे दे दे, भाई कम से कम हम जो है हमसे बस पड़े इतना दे दे, ज़्यादा से ज़्यादा। बस पड़े का ये भी मतलब नहीं कि 10 रुपये दे दे, ज़्यादा से ज़्यादा हम जितना दे सकते हैं मैक्सिमम हम वो दें, और देना चाहिए अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए। और भाई हमारे अल्ताफ़ भाई कुरैशी जो हैं वो बेचारे हमारे बहुत ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनकी वालिदा का इंतकाल भी हो गया है, अल्लाह ताला उनकी वालिदा की मगफरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, आलाइलीन में उन्हें जगह अता फरमाए, और ये मस्जिद के बाब में ख़ास तवज्जो फरमाएँ। और इस जगह का कल ही पैसे देना है, मस्जिद वालों के पास पैसे नहीं है, तो आपका तआवुन होगा तो ये बेचारे अदा करेंगे ना, और ये सब हमारी ज़रूरत की चीज़ है। अल्लाह हम सबको अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। सुभानक अल्लाहुम्मा वबिहम्दिक तबारक इस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक, اللهم صل على سيدنا حبيبنا وشفيعنا وسندنا مولانا محمد وبارك وسلم। اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واشفنا يوم القيامة مع المتقين مع الإيمان। अल्लाह हम सबको माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों से दरगुजर फरमा, हमारे सैयाद से माफ़ी अता फरमा, हमारे हसनात को कबूल फरमा, हमारी नेकियों को कबूल फरमा। अल्लाह हमारे नफ्स को नफ्स मुतमईन्ना बना दे, अल्लाह आपकी रज़ा वाला बना दे, आपकी नाराज़गी से हम सब की हिफाजत फरमा। अल्लाह आपकी आप राज़ी हो जाइए और अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम सब से राज़ी कर दीजिए। ऐ अल्लाह आपकी सुन्नतों पर चलने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह आपके तरीक को मोहब्बत से अमल की तौफीक अता फरमा, ऐ अल्लाह आपके शुक्रगुजार बंदों में हमें शामिल फरमा और आपकी नाशुक्री से हम सब की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह मुसीबत आने पर अव्वलन तो हम चाहते हैं कि मुसीबतें ना आएँ, लेकिन अल्लाह अगर आ जाएँ तो हमें सब्र करने वालों में शुमार फरमा दीजिए, और अल्लाह नासब्रों के अंदर से हमारी हिफाजत फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह तू ही तकदीर का लिखने वाला है, तू ही फैसले करने वाला है, तूने कल परसों भी हमारी तकदीरें लिखी होगी। ऐ अल्लाह हम आपसे इल्तिजा कर रहे हैं कि अगर हमारे हक में बुरी तकदीर लिखी गई है तो ऐ तकदीर के लिखने वाले मौला हमारी बुरी तकदीर को अच्छी तकदीर से मुबद्दल फरमा दीजिए। अल्लाह शर वाली तकदीर को खैर वाली तकदीर से बदल दीजिए। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क की बुरी तकदीर को अच्छी तकदीर से मुबद्दल फरमा दीजिए, शुरूर और फितन से हिफाजत फरमा लीजिए और खैर के दरवाज़े खोल दीजिए, अमन अमान और सुकून के दरवाज़े खोल दीजिए, और पूरी दुनिया की ऐ अल्लाह बदतरीन तकदीर को मेरे मालिक खैर की तकदीर से और जुल्म की तकदीर को इंसाफ की तकदीर से मुबद्दल फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह आप ही करने वाले हैं, आप ही इस कायनात के मालिक हैं, ये कायनात और ये पूरी दुनिया की फैक्ट्री का चलाने वाला तू ही है। ऐ आसमानों के मालिक और ये ज़मीनों के मालिक और ये हमारी ज़ातों के मालिक, सब कुछ तेरे हाथ में है,
تو مقلب القلوب و مصرف القلوب ہے، اللہ ہمارے دلوں کو خیر کی طرف پھیر دیجئے، شر سے حفاظت فرما لیجئے، بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم تمام کی ضرورتوں کو دست غیب سے پورا فرما، اللہ مبارک مہینہ اپنے فضل سے نصیب فرما، اے اللہ اس کی برکت و انوار سے مالا مال فرما، اللہ اس کی عبادت تو ہم کیا کر سکتے ہیں لیکن اپنی طاقت کے مطابق ہم سب کو اس کی عبادت کی توفیق عطا فرما، اللہ اس کے روزوں میں صبر عطا فرما، اس کی اور عبادتوں میں بشاست، اور اے اللہ ہمیں خوش دلی نصیب فرما، اور بد دلی کے ساتھ عبادتوں کے ادا کرنے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین، السلام علیکم۔